तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। तो आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं PS4 स्लिम की, जो कि ये हमने अमेज़ोन से ऑर्डर करवाई है। तो चलिए वीडियो को बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं कि ये क्या है। मैं आपको बताता हूँ डिटेल में।